ये लिनोवो का लैपटॉप है। लिनोवो X250 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करते हैं हम। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर प्लग इन किया हमने इसका, ठीक है। तो ये हम पावर वाला बटन में पुश करता हूँ मैं। बिस्मिल्लाह, अच्छा किया आपने, ये लाइट ऑन हुई है, साथ ही ऑफ हो गई है। जैसे ये पावर वाला बटन में पुश करता हूँ, लाइट ऑन होती है, साथ ही ऑफ हो जाती है। और स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले वगैरह नहीं है। उसके बाद किसी किस्म की कोई लाइट इसकी ऑन नहीं होती, यहाँ ब्लिंक नहीं करती। ये इशू आ रहा है और इसी इशू के अंदर हमें जो है ना ये प्रॉब्लम लैपटॉप आया है। तो चलें चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो उसके लिए हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। बिस्मिल्लाह, इसको ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फ़ज़ल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये लिनोवो का लैपटॉप है। लिनोवो X250 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करते हैं हम। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर प्लग इन किया हमने इसका, ठीक है। तो ये हम पावर वाला बटन में पुश करता हूँ मैं। बिस्मिल्लाह, अच्छा किया आपने, ये लाइट ऑन हुई है, साथ ही ऑफ हो गई है। जैसे ये पावर वाला बटन में पुश करता हूँ, लाइट ऑन होती है, साथ ही ऑफ हो जाती है। और स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले वगैरह नहीं है। उसके बाद किसी किस्म की कोई लाइट इसकी ऑन नहीं होती, यहाँ ब्लिंक नहीं करती। ये इशू आ रहा है और इसी इशू के अंदर हमें जो है ना ये प्रॉब्लम लैपटॉप आया है। तो चलें चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो उसके लिए हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। बिस्मिल्लाह, इसको ओपन कर लेंगे। ये कंप्लीट इसके बैक के ऊपर जितने भी स्क्रू वगैरह लगे हुए हैं, टोटल स्क्रू ओपन करके, ठीक है। तो ये बाहर निकाल लेंगे हम इसका जो है ना मदरबोर्ड। चलें स्टार्ट करते हैं जी। बिस्मिल्लाह, ये कंप्लीट स्क्रू इसके ओपन हो गए हैं बैक से। तो अभी ये फ्रंट से जो है ना हम ओपन करेंगे इसका ये कीबोर्ड। बिस्मिल्लाह, लें जी, ये इसकी कीबोर्ड की स्ट्रिप है, ये निकाल लेंगे। ये कीबोर्ड हो जा रहा था। ये इसका बिस्मिल्लाह पैनल है। ये इसकी स्क्रीन आ गई है। ये स्क्रीन के जैक उतार लेंगे। ये स्क्रीन कर लेंगे अलग इसकी, ठीक है। ये मदरबोर्ड आ गया हमारे सामने। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह, नीचे ये बोर्ड आ गया बाहर। तो अब सबसे पहले हमने करना है इसका क्या है कि इसकी सप्लाई चेक करेंगे। 3 वोल्ट और 5 वोल्ट की सप्लाई बन रही है इसकी, ठीक है या नहीं। उसके बाद जब ऑफ होता है तो ये इसकी बैटरी के ऊपर जो वोल्ट आते हैं 3, वो आ रहे हैं या नहीं आ रहे, ठीक है। तो चेक कर लेंगे पहले जी। बिस्मिल्लाह, ये चेक करें। ये जैसे ही मैंने इसका पावर बटन पुश किया है, ठीक है। तो ये चेक करें, ये 3 वोल्ट इसके बन रहे हैं, ठीक है। ये 3.3 वोल्ट। उसके बाद ये 5 वोल्ट भी इसके बन रहे हैं, लेकिन ऑफ हो गया अभी, ठीक है। जैसे मैं दोबारा इसको ये ऑन करता हूँ, इसमें ये ऑन किया मैंने, ये करें, ये 5 वोल्ट बन रहे हैं इसकी, ठीक है। दूसरी कॉइल के ऊपर भी ये 3 वोल्ट इसके बन रहे हैं, इधर बंद हो गया। दोबारा से ऑन करता हूँ तो ये 3 वोल्ट चेक करें, ये 3 वोल्ट बैटरी के ऊपर भी बन रहे हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद ऑफ हो जाएंगे, ठीक है। ये ऑफ हो गए। तो ये ऑन और ऑफ हो रहा है। वोल्ट इसके सारे बन रहे हैं, 3 वोल्ट भी बन रहे हैं, 5 वोल्ट भी बन रहे हैं, और बैटरी के ऊपर भी वोल्ट आ रहे हैं। तो इसकी बायोस करके चेक करेंगे हम पहले। तो कई दफ़ा बायोस करप्ट हो, फिर इस तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं। बायोस इसकी देखते हैं किधर लगी हुई है। बिस्मिल्लाह, ये लगी हुई है बायोस इसकी, ठीक है। ये बायोस उतार लेंगे इसकी, और बायोस इसकी करेंगे न्यू राइट। उसके बाद फिर इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं जी। बिस्मिल्लाह, ये बायोस उतारी है इसकी, ठीक है। तो ये आईसी जो है ना इसका ख़राब है, ये रीड नहीं हो रहा। अभी ये आईसी हमने दूसरा लगाया है, ठीक है। तो ये रीड हुआ है। अभी ये बाईस की जो है ना हम चढ़ाएँगे X220 की, ठीक है। तो ये 22 करके तो फिर इंशाल्लाह इसको आईसी को लगाएंगे, और फिर इंशाल्लाह इसको जो है ना चेक करते हैं कि आगे क्या कुछ सिचुएशन है इसकी, ठीक है। जी बिस्मिल्लाह, ये चेक करें, ये डिस्प्ले आ गया इसका, ठीक है।
तो ये बाएं सामने करके लगाई है इसको मदरबोर्ड को। तो अब ये डिस्प्ले इसका आ गया है। उसको कंप्लीट पैक करके तो इंशाल्लाह चेक करते हैं दूसरी चीज़ें वगैरह लगा के। तो आज के लिए इतना ही, मैं इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।